एक शांत गांव में एक बूढ़ा आदमी अकेला रहता था, दयालु, सरल और शांत। एक दिन उसे जंगल में एक घायल पक्षी मिला, चमकता हुआ, नाजुक। वह उसे घर ले गया, उसे खिलाया, ठीक किया, उससे प्यार किया। फिर चमत्कार हुआ, जादू से चमकता हुआ एक सुनहरा अंडा। लेकिन उसने उसे बेचा नहीं, उसने लालच के बजाय प्यार को चुना। अब पक्षी ठीक हो गया, आजाद हो गया। फिर भी हर दिन और अधिक सुनहरे उपहार लेकर लौटता था, सोने के लिए नहीं, लेकिन उस दयालुता के लिए जिसे उसने कभी चुकाने के लिए नहीं कहा। कभी कभी सबसे अमीर दिल के पास सबसे सरल घर होते हैं। यह क्या है? आपको यह आदमी अभी तक पसंद नहीं आया? सब्सक्राइब